हे एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो जो मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ, ये वीडियो है अबाउट माय स्विंग मशीन ब्रदर्स वाली। इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूँगी कि इस मशीन में ब्रदर्स fs101 में धागा कैसे डालते हैं और बॉबिन कैसे फिल करते हैं। देखिए, ये मशीन की वर्किंग टोटली डिफरेंट है अपनी नॉर्मल वाली स्विंग मशीन से। तो बहुत इजी है। इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि उसमें आपने धागा कैसे डालना है एंड उसके बॉबिन को कैसे फिल करना है। ठीक है, और वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और शेयर भी करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो के साथ। हे फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगी कि इसमें धागा कैसे डालना है मशीन में, ठीक है, एंड इसका बॉबिन कैसे फिल करना है। तो ये देखें, ये ऊपर इसके ये बना है, इसको आपको ओपन करना है ऐसे, ठीक है। यहाँ पर आपको अपना धागा डालना है। ऑल्दो ये धागा चला नहीं था, बट स्टिल मैं आपको दिखा देती हूँ। ये ऑनलाइन मंगाए थे मैंने धागे यार, बहुत मोटे थे ये, सुई के टूट रहे थे ये बार बार ना। तो ये आपको ऐसे फिट करके इसको बिल्कुल टाइट लगाना है यहाँ पे जो इसका होल्डर था। देन ये धागा आपको लेके जाना है। ये देखें, ये है इसका ये फर्स्ट पॉइंट जहाँ आपको इसको डालना है। देन वहाँ से निकालते हुए पहले मैं आपको बॉबिन दिखाऊंगी कैसे फिल करना है, ठीक है। तो देखें, ये धागा ऐसे जा रहा है वहाँ से उस पॉइंट से निकल के। इस पे ना पिक्चर्स भी बनाई हुई हैं, आप देखो तो ये यहाँ से पता लग जाता है। ये देखो, पूरा दिखा रहे हैं आपको, कोई घबराने की जरूरत नहीं है। मतलब मैंने तो ली जब से, तो मैंने मैनुअल पढ़ा ही नहीं, मैंने खुद ही देख देख के आ गया। ठीक है, अब यहाँ से देखें क्या करना है। इस धागे को वो जब वहाँ से निकलेगा ना धागा, तो ये देखिए, ये जो पॉइंट बना है यहाँ से ऊपर एंड देन एंटी क्लॉकवाइज, ऊपर इस हुक से ऊपर एंड एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। ये आपको लाना है, थोड़ा सा स्ट्रेच करना है आपको। देखें, समझ आया आपको ये कैसे करना है। देन यहाँ पर आपको बॉबिन लेनी है अपनी, और बॉबिन के बीच में देखिए, मैं अभी यहाँ पे उसको रैप कर रही हूँ, ठीक है। बॉबिन के बीच में आपको इसको थोड़ा सा करना है रैप, एंड बॉबिन किस तरह से लगानी है देखें, वो भी धागा किस तरफ से आना चाहिए, ठीक है। ये भी पिक्चर उस पर बनी होती है, टेंशन की कोई ज़रूरत नहीं है, बहुत ईजी है ये। तो बस देखो, ये बॉबिन इस तरह से लगानी, धागा ये सामने से मतलब पीछे वाली तरफ से धागा आना चाहिए, देखो, ठीक है। ये आपने लगा देनी है बस बॉबिन। इसमें ऐसे धीरे से घुमा के ये खुद ही नीचे चली जाएगी, स्लाइटली प्रेस करो और इस पूरे के पूरे को आपको ऐसे डाल दी ना आपने, आगे उसके साथ जोड़ना है। ये देखो ऐसे, ठीक है। ज़्यादा जोर नहीं लगाना, आराम से हो जाएगा ये, ठीक है। देन इसके बाद आपको अभी देखें, नेक्स्ट में दिखाऊँ। तो देखिए, अभी मैं दिखा रही हूँ आपको कि आपको ये नीचे बॉबिन कैसे फिल करना है, मतलब नीचे कैसे डालना है इसको, ठीक है। तो आपको सीधे इसको डालना है। देखिए, इसका भी धागा का डिज़ाइन मतलब बताया है उन्होंने, किस तरफ से धागा आना चाहिए, ऊपर से आना चाहिए, नीचे से। आपको ऐसे उल्टा घुमाना है, फ्लिप करना है, पीछे की तरफ से धागा होना चाहिए, ठीक है। देन यहाँ पर स्टेप्स मेंशन है क्या करना है, ठीक है। वो देखो साइड पे दिखाए हैं, लेफ्ट हैंड साइड पे। यहाँ से लेके इसके नीचे डालना है, इसके साथ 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 अंदर यहाँ पे आके, यहाँ एक ब्लेड लगा हुआ बीच, ये कट जाएगा धागा, ठीक है। वो दिखेगा भी नहीं आपको, इनविजिबल बिल्कुल, ठीक है। बस ये ऐसे डाल देना है आपने। पुरानी मशीन में कैसे होता था ना, याद है आपको, लेकिन इसमें ऐसे नहीं है। यहाँ से ऐसे डाल के प्लास्टिक का, ये इसमें आपको दिखता रहता है बॉबिन आपका कब खाली हो रहा है, आप उसको फिल कर सकते हो। अब चलिए ऊपर का दिखाती हूँ मैं कैसे फिल करना है। ये धागा आपने वहाँ तक, तो आपको याद है कहाँ तक था ये, यहाँ से इसमें डाला था ना, यहाँ से इसको बाहर निकालना है अभी। देखें, इसके नीचे से लाना है, ठीक है। एंड यहाँ से, एक्चुअली मैंने एक हाथ से फ़ोन पकड़ा हुआ ना, तो सिंगल हैंड से मैं कर रही हूँ। ये नीचे लाना है, इस पे भी स्टेप्स लिखे हैं 1 2 3 4, अगर आप देखो तो। यहाँ पे लाना है, यहाँ एक हुक होती है अंदर छोटी सी, इसके बीच में से निकल के आना चाहिए। ये देखें, नहीं आया ना अभी, अभी मैं फिर से करूँगी। ऊपर नीचे कर सकते हो आप हुक को, साइड पे इसके जो गोल वाली नॉब लगी होती है उससे हिला के। ये आया, ठीक है। यहाँ तक समझ आया आपको। अब मैं नीचे वाला पोर्शन दिखाती हूँ आपको कि धागा भरना कैसे है सुई के बीच में। सीधे नहीं भर देना है इसको, मैं दिखाऊंगी अभी कैसे भरना है। बस यहाँ से आपको पहले जितना सफिशिएंट धागा चाहिए उसको आपको नीचे लेना है, ठीक है। नीचे लाइट है ना मशीन में, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अदरवाइज प्रॉब्लम होती है, जिन लोगों की आई साइड वीक हो उनको बड़ी दिक्कत आती है। तो ये देखें, ये धागा जो आपका आया, यहाँ पे एक हुक लगी है स्लाइड सी, जहाँ सुई जुड़ी होती है ना, ये देखो यहाँ, यहाँ पे आपको इसको डालना है। अब यहाँ पे ऑटोमेटिक नीडल थ्रेडर है, जो मैं आपको दिखाऊंगी कि सुई में धागा ऑटोमेटिक कैसे डालता है, ठीक है। तो ये मैं आपको दिखाऊंगी कैसे होता है। देखें, एक दो बार प्रैक्टिस करेंगे ना आपको आ जाएगा। जब मैंने भी नई नई ली थी मशीन, तो मेरे तो 10 बार प्रैक्टिस की थी यार, मेरे से तब भी नहीं डल रहा था। इवन अभी भी मेरे को
नहीं हो पाता है। पर ये है कि ये धागे पे भी डिपेंड करता है। ये जो धागा मैंने लिया था मेटालिक, ऑनलाइन मंगवाया था, बड़ा मोटा धागा था यार। सुई के बीच में से सिंगल धागा ही निकल सकता था। ये डबल थ्रेडर जो है ना, दो धागे को मतलब डबल लूप बना के बीच में डालता है, तो लूप नहीं जा रहा था उसमें। तो बड़ी परेशान हुई थी मैं इस धागे की वजह से। अमेज़ॉन से मंगाए थे मैंने, वेस्टेज ऑफ मनी था। ये देखें ऐसे ये घूमता है हुक में डाल के। अब मैं दूसरे धागे से आपको दिखा रही हूँ, क्योंकि वो तो चला नहीं, ये पतला था, ठीक है। ये हुक दिख रही है आपको, ये जो ये हुक इसके बीच में, और वो उसका वो है साइड से शॉकर जो प्रेस करना है, ठीक है। ये हुक के बीच में आपने धागा डालना है। देखें कैसे, यहाँ से निकाला ना आपने, यहाँ से ऐसे डालना है इसको, ऐसे, ठीक है। ये देखें ऐसे, और उससे जोर से प्रेस करना है, पीछे चली जाएगी बिल्कुल, उसके यहाँ से 2 पाँव आगे आएंगे, ठीक है। ये देखें अभी भी नहीं हुआ ना मेरे से, ये प्रैक्टिस करोगे हो जाएगा। जैसे आप इसको दबाएंगे ना, दूसरी साइड से 2 पाँव आएंगे सुई के पीछे से, ठीक है। तो ये देखें वो खुद ही उसके साथ जोड़ना है, वो खुद ही पीछे चला जाएगा। जब मैं नई ली थी मैं तो परेशान हो गई थी, धागा कैसे डालना है इसमें, सारी दुनिया धागा डालना आ रहा है उनको, मुझे क्यों नहीं आ रहा धागा डालना। तो लेकिन फिर बड़ी बार प्रैक्टिस के बाद मुझे आ गया। बिलीव मी, एक बार आपको आ जाएगा ना, ये मशीन आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगी। क्योंकि उन लोगों के लिए जिनकी आई साइड वीक है, नॉर्मली उनको ये प्रॉब्लम आती है कि दिखता नहीं है सुई में धागा कैसे डालना है। ये देखें यहाँ से नीचे किया, जैसे पीछे करोगे ना, वहाँ से 2 पाँव आगे आएंगे, आए ना, इनको साथ ऊपर टच करना है। ये देखें प्रेस करके 2 पाँव जैसे आगे आएंगे, उनके साथ ऊपर वाले पाँव की से ऊपर थोड़ा खींचना है, ठीक है। ये देखो कितनी बार प्रैक्टिस करने के बाद भी नहीं हो पाता, ऊपर करना है। ये देखो आ गया, ठीक है। आप प्रैक्टिस करोगे आपको आ जाएगा, कुछ मुश्किल नहीं है, ठीक है। तो आई होप मेरी वीडियो आपको हेल्पफुल रही होगी गाइस, एंड अगर अच्छी लगती है तो सब्सक्राइब करें चैनल, एंड कुछ रिक्वेस्ट है तो